सब्सक्राइब कीजिए अमनदीप फिटनेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट न्यूट्रिशन एंड फिटनेस वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। Hi guys and thanks for joining Amandeep Fitness. Guys, sufficient amount of vitamins and minerals हर पर्सन के लिए important है, but vitamin C stands out from the crowd. It is regarded as the best from all the vitamins. Guys, आज हम बात करेंगे वर्ल्ड्स चीपेस्ट च्यूएबल विटामिन सी लिम्सी की। लिम्सी में 100 mg विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड और 450 mg सोडियम एस्कॉर्बेट अवेलेबल है, जो विटामिन सी डेफिशिएंसी नहीं होने देता। ये टैबलेट इजीली किसी भी केमिस्ट शॉप से मिल सकती है एट द कॉस्ट ऑफ ₹13 पर 15 टैबलेट्स। ये एक कैंडी फ्लेवर्ड टैबलेट है और इसकी एक टैबलेट की कॉस्ट सिर्फ ₹1 पड़ेगी। गाइस, अगर आप विटामिन सी सीलिन 500 के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो मेरी वीडियो देखें, टॉप 5 यूजेस ऑफ चीपेस्ट विटामिन सी सीलिन 500 फॉर बॉडी बिल्डिंग। इसका लिंक आई आइकन और वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। गाइस, लिम्सी बॉडी की नॉर्मल ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए इंपॉर्टेंट है। ये एक एंटीऑक्सीडेंट का काम करती है और उन डैमेजेस को ब्लॉक करती है जो फ्री रेडिकल हमारी बॉडी में क्रिएट कर देते हैं। ये बॉडी को टॉक्सिक केमिकल्स और पोल्यूटेंट्स लाइक सिगरेट स्मोक से प्रोटेक्ट करती है। लिम्सी में अवेलेबल विटामिन सी हमारी बॉडी में कोलेजन नाम का प्रोटीन डेवलप करती है, जो स्किन, टेंडन्स और लिगामेंट्स के लिए बेनिफिशियल है। इससे वाउंड्स फास्टर रेट से हील होते हैं और कार्टिलेज, बोन्स और टीथ रिलेटेड प्रॉब्लम्स को जल्दी रिपेयर किया जा सकता है। विटामिन सी सेल डैमेज प्रिवेंट करती है जो एजिंग से हो सकती है। गाइस, एवरी पर्सन नीड्स विटामिन सी, वेदर यू आर ए हार्ड ट्रेनर और एथलीट और एवरीडे पर्सन। विटामिन सी हमारे इम्यून सिस्टम को प्रोटेक्ट करती है, जिससे कोल्ड और फ्लू जैसी प्रॉब्लम्स नहीं होती, और बॉडी बिल्डर्स को हेल्प करती है टू रिकवर फ्रॉम इंटेंस ट्रेनिंग। विटामिन सी प्रोटीन मेटाबॉलिज्म में हेल्प करती है और उन प्रोटीन्स की सिंथेसिस को ब्लॉक करती है जो इन्फेक्शन और इन्फ्लेमेशन क्रिएट करते हैं। गाइस, मेल एथलीट्स में विटामिन सी टेस्टोस्टेरोन लेवल्स हाई रखती है, क्योंकि इससे कॉर्टिसोल लो रेट में रिलीज़ होता है, जिससे बॉडी हाई परफॉर्मेंस से वर्क करती है थ्रू आउट द डे। गाइस, इससे स्कर्वी जैसी प्रॉब्लम्स को ख़त्म किया जा सकता है। स्कर्वी से स्किन पे स्पॉट्स हो जाते हैं, गम्स स्पॉन्जी हो जाते हैं और म्यूकस मेम्ब्रेन से ब्लीडिंग होती है, और सफिशिएंट अमाउंट ऑफ लिम्सी यूज़ करने से स्कर्वी रिलेटेड प्रॉब्लम्स नहीं होती हैं। गाइस, विटामिन सी एक वाटर सॉल्युबल विटामिन है, विच मीन्स इट इज़ नॉट स्टोर्ड इन द बॉडी, और हमें इसका बेनिफिट लेने के लिए इसे रेगुलरली कंज्यूम करना पड़ता है इन एडिक्वेट अमाउंट्स, और अगर आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में लेंगे तो इससे एडवर्स इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। गाइस, एक एवरेज वुमेन को अराउंड 75 mg ऑफ विटामिन सी की डेली रिक्वायरमेंट होती है और मेन को 90 mg की। इसकी मैक्सिमम सेफेस्ट डोजेज है 2000 mg ए डे अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट ऑफ द ऑफिस ऑफ डाइटरी सप्लीमेंट। गाइस, लिम्सी की एक टैबलेट में 100 mg विटामिन सी होती है, एंड इफ़ यू आर एन एथलीट और वर्किंग आउट रेगुलरली, आई रिकमेंड यू टू टेक 2 tabs ऑफ लिम्सी एवरी डे टू गेट द बेनिफिट ऑफ विटामिन सी, बट नेवर कंज्यूम अबव 4 tablets ऑफ लिम्सी ए डे, दैट लीड्स टू एडवर्स साइड इफेक्ट्स। गाइस, अगर आपको ये वीडियो बेनिफिशियल लगी तो इसे लाइक और शेयर करें और सब्सक्राइब करें अमनदीप फिटनेस, ताकि आप और ऐसी वीडियोस के बारे में जान पाएँ। टिल देन, स्टे फिट एंड स्टे हेल्दी।